हेलो दोस्तों, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। आज के ब्लॉग में फिर से आपका स्वागत करता हूँ। आज मैं आया था, खेत पे गया था। अभी खेत पे गया था, इसलिए मैं वापस घर पे जा रहा हूँ। और आज के ब्लॉग में फिर से आपका स्वागत करता हूँ। और मैं जा रहा हूँ अभी घर पे। बारिश चालू है, बारिश में आया था मैं। वीडियो और ब्लॉग शूट करता करता जा रहा हूँ अभी घर पे। और पे मेरा मेरा वीडियो कोई देखता नहीं है। तुम पसंद आया तो मुझे देखना और लाइक करना, सब्सक्राइब करना और सपोर्ट करना। बड़े बड़े क्रिएटर को सपोर्ट करते हो आप, मुझे सपोर्ट नहीं करते हो। और ये देखो, बारिश अभी चालू है, अभी बारिश चालू है। ये पीछे पानी है और पानी में जा रहा वापस। अब घर पे जाऊंगा और घर पे जाके आऊँगा। फिर मैं ब्लॉग शूट करने के लिए सिर्फ आ गया था। अभी बारिश हो रही थी, इसलिए अभी आज का ब्लॉग